हेलो दोस्तों, रेनो डस्टर मतलब डाशिया डस्टर वो गाड़ी जो फ्रेंच कंपनी रेनो और रोमानियन कंपनी डाशिया ने मिलकर बनाई है। इस गाड़ी को इंडिया में आकर अब 8 साल हो चुके हैं और अब तक इसमें कॉस्मेटिक चेंजेस बहुत ही मिनिमल आए हैं। सिर्फ हेडलाइट्स एंड अदर इलेक्ट्रॉनिक चेंजेस मिले हैं अब तक इसको, एंड कुछ हद तक इंजन के चेंजेस। करंट जनरेशन रेनो डस्टर में एक 1.5 लीटर पेट्रोल इंजन मिलता है और दो 1.5 लीटर डीजल इंजन मिलते हैं। पेट्रोल इंजन 106 PS की पावर जनरेट करता है और 142 Nm तक का टॉर्क भी जनरेट करता है। लेकिन अब जो ये नई डस्टर आ रही है इसमें मिलेगा 1.3 लीटर का टर्बोचार्ज्ड पेट्रोल इंजन जो बनाएगा 156 PS एंड 250 Nm तक का टॉर्क विद CVT। दैट्स अ मासिव पावर एंड ये पावर ज्यादा है इसके करंट डीजल इंजन से जो मैक्सिमम 110 PS एंड 245 Nm तक जनरेट करता है। BS6 में डीजल इंजन के बारे में कोई अनाउंसमेंट नहीं है। इस ब्लू वेरिएंट में अब जगह जगह एक्सट्रॉनिक एंड टर्बो का रेड टच दिया गया है बैजिंग एंड डिटेल्स के साथ। ये गाड़ी अब तक इंडिया में लुक से ज्यादा परफॉर्मेंस के लिए पॉपुलर रही है क्योंकि ऑल व्हील ड्राइव भी मिलता है इसमें। छोटी SUV में सुपीरियर पावर एंड एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी राइड एंड हैंडलिंग भी हो सकती है। ये रियलाइजेशन लोगों को डस्टर की वजह से ही हुआ था। मैंने भी डस्टर ड्राइव की थी करीब 6 साल पहले और मैं भी फैन हो गया था इसके 110 PS वाले वेरिएंट का। इसके लुक्स तो बहुत ही बेसिक हैं लेकिन फिर भी काफी शानदार लगती है। ये ब्रॉड टायर्स के साथ ये रोड पर बहुत दबकर चलती है और अच्छी स्टेबिलिटी देती है। डस्टर की वैल्यू तो आपको डस्टर के डेली ड्राइवर से ही पूछनी चाहिए, वो आपको बेहतर बता सकते हैं। ये उन रेयर मिनी SUVs में से है जिसमें फॉक्स रूफ रेल नहीं बल्कि स्टर्डी रियल रूफ रेल आते हैं जिसको स्टाइलिंग के साथ साथ प्रैक्टिकली भी यूज किया जा सकता है। फ्रंट में प्रोजेक्टर एंड DRL अभी वाली डस्टर में भी है। इंटीरियर में मुझे बहुत ज्यादा चेंजेस नहीं दिखते इसका एक्सट्रॉनिक मतलब CVT तो अभी वाली डस्टर में भी है, तो नथिंग न्यू अबाउट दैट। बट अभी एक डीजल AMT भी मिलता है 80 PS इंजन के साथ जो अब आगे नहीं मिलेगा। फ्रंट कैबिन में देखें तो सीट्स, डैशबोर्ड एंड सेंटर कंसोल काफी बेसिक लुक्स में है जो अभी की डस्टर में भी है। आई नो डस्टर की लीगेसी है लेकिन कई लोगों को इसका लुक अब बहुत सिंपल एंड बोरिंग लगता है। 2020 जो कि एक बहुत ही कॉम्पिटिटिव ईयर है ऑटोमोबाइल का, इसमें डस्टर को सेल्टोस जैसे अपग्रेड मिलने चाहिए थे ताकि और ज्यादा लोग इससे इंप्रेस हो पाते। इसका MID भी देखें तो अभी वाले ही ट्रेडिशनल एनालॉग्स दिख रहे हैं इसमें। राइट साइड में एक छोटा TFT डिस्प्ले भी है। सेंटर कंसोल में है एक छोटा इंफोटेनमेंट टच स्क्रीन डिस्प्ले विद एप्पल कारप्ले एंड एंड्रॉइड ऑटो और नीचे है ऑटो क्लाइमेट कंट्रोल्स भी। I would really wait to take this on a drive to review it for you guys. कमेंट में मुझे जरूर बताओ कि आपको डस्टर के बारे में क्या इन्फॉर्मेशन चाहिए and I will try to answer that. याद रहे डस्टर भी कोई आउटडेटेड गाड़ी नहीं है। इसमें कन्वीनियंस एंड सेफ्टी के सारे फीचर्स अवेलेबल हैं जैसे ABS, EBD, ब्रेक असिस्ट, ESP, हिल असिस्ट, एयरबैग्स, सीट बेल्ट रिमाइंडर्स, रिवर्स पार्किंग सेंसर्स विद कैमरा etc. And honestly, I don't have a demand or more expectations from Duster except some decorative tweaks on the inside. Other than that, I find this to be a promising and practical package. अभी इसकी एक्स-शोरूम प्राइस शुरू होती है 7.9 लाख से एंड न्यू BS6 वेरिएंट की प्राइस शुरू होनी चाहिए 8.5 लाख से मेरे हिसाब से। आई गेस ये मार्च 2020 तक लॉन्च हो जाएगी एंड तब तक के लिए आप मेरे चैनल से जुड़े रहिए एंड इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दीजिए और कमेंट में मुझे बताइए कि आपको न्यू डस्टर 2020 कैसी लगी। Until next video, goodbye and drive safe.